Poem number 2, Daffodils. First of all, what is the meaning of daffodils? Daffodils, that means flowers of yellow color. येलो कलर के जो फ्लावर्स होते हैं उनको बोला जाता है daffodils. Okay. In this poem, we are going to discuss about the nature's beauty, which is enjoyed by the poet. Okay, the name of the poet is William Wordsworth. Let us start the poem. I wandered lonely as a cloud that floats on higher wells and heaths, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. I wandered lonely as a cloud. पोइट बोल रहे हैं आई वंडर्ड लोनली एज अ क्लाउड. मैं वंडर कर रहा था, दैट मीन्स घूम रहा था अकेला एक क्लाउड की तरह. दैट फ्लोट्स ऑन हायर वेल्स एंड हील्स. एक ऐसा क्लाउड जो अकेला वैलीज और हील्स के ऊपर घूमता रहता है. वेल्स, हियर द मीनिंग ऑफ वेल्स इज़ वैलीज. ओके, तो जो माउंटेन्स और हील्स के ऊपर एक क्लाउड अकेला जिस तरह से घूमता रहता है वैसे ही मैं घूम रहा था. When all at once I saw a crowd, और तभी मुझे एक क्राउड दिखाई दिया, भीड़ दिखाई दी. और वो भीड़ इंसानों की नहीं थी, किसकी थी? अ होस्ट ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स. अ होस्ट दैट मीन्स अ लार्ज नंबर ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स. तभी मुझे, जब मैं एक क्लाउड की तरह घूम रहा था, तभी मुझे गोल्डन डेफोडिल्स की भीड़, क्राउड दिखाई दिया. बहुत सारे, जब अ लार्ज नंबर ऑफ, जब एक साथ बहुत सारी चीज़ होती है तो उसको क्राउड बोलते हैं. Okay, so what is he saying? When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. और वो जो daffodils थे beside the lake, lake के पास थे, beneath the trees, और trees के पीछे थे, fluttering and dancing in the breeze. और वो move कर रहे थे, moving, fluttering that means moving with a light, irregular और trembling motion. that means कि विंड की वजह से जब फ्लावर्स मूव करते हैं. ओके, तो वो बोल रहा है कि जो डेफोडिल्स थे दे वर फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. ओके, सो हियर वी हैव कंप्लीटेड द फर्स्ट पैराग्राफ. आई वंडर्ड लोनली एज अ क्लाउड. जब मैं वंडर कर रहा था एक क्लाउड की तरह, दैट फ्लोट्स ऑन हायर वेल्स एंड हील्स. जैसे कि एक क्लाउड वंडर करता है, घूमता रहता है वैलीज और हील्स के ऊपर. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. और तभी मुझे एक क्राउड दिखाई दिया और वो क्राउड था गोल्डन डेफोडिल्स का. Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. और ये जो फ्लावर्स है ये डांस कर रहे थे, फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज, हवा के साथ. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. Now he is telling us that continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. जैसे कि मिल्की वे में कंटिन्यूसली स्टार्स शाइन करते रहते हैं, उसी तरह से मुझे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे जो डेफोडिल्स है वो शाइन कर रहे हैं. दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन. और वो इतनी लंबी लाइन में थे कि बहुत लंबी लाइन तक खींचे चले जा रहे थे और ऐसा लग रहा था कि उनकी लाइन ख़त्म ही नहीं हो रही है. नेवर एंडिंग लाइन, दैट मीन्स कि जो डेफोडिल्स की, जब मैं जहाँ से मैं खड़ा होकर देख रहा था वहाँ से मुझे ऐसा दिखाई दे रहा था कि डेफोडिल्स की जो लाइन है वो नेवर एंडिंग है. अलॉन्ग द मार्जिन ऑफ अ बे. और वो मार्जिन, बे के मार्जिन पे थे. 10,000 सो आई एट अ ग्लैंस. मुझे एक बार में ही, एक झलक जब मैं देख रहा था तो मुझे एटलीस्ट 10,000 दिखाई दे रहे थे. 10,000 डेफोडिल्स मुझे दिखाई दे रहे थे. टोजिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस. और वो जो 10,000 फ्लावर्स थे वो मुझे ऐसा लग रहा था कि जब मैं उनको देख रहा था तो कि वो अपने हेड को टॉस कर रहे हैं. दैट मीन्स वो जैसे हम अपनी गर्दन ऐसे घुमाते हैं ना, तो उसी तरह से वो जो फ्लावर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, अपनी गर्दन को, अपने जो हेड्स जो हैं, फ्लावर्स के जो हेड्स हैं उनको घुमा रहे हैं इन स्प्राइटली डांस. स्प्राइटली दैट मीन्स दे वर फुल ऑफ एनर्जी. पूरी एनर्जी के साथ वो फ्लावर्स जो है वो डांस कर रहे थे.
The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. The wave beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. The waves and the flowers both moved as the current kept the waters moving. जो waves जैसे कि waves होती है हवा के साथ, जो फ्लावर्स है वो मूव कर रहे थे, जैसे कि पानी जब हवा तेज़ चलती है और पानी में लहरें बनती रहती है, जब हम खड़े होकर देखते हैं जहाँ पे बहुत सारा पानी हो, जैसे रिवर है, लेक्स है, जब हवा चलती है तो वो पानी की छोटी छोटी वेव्स बनती है ना, तो उसी तरह से ये जो फ्लावर्स है हवा की वजह से मूव कर रहे थे, और हवा की वजह से, विंड की वजह से जो फ्लावर्स है वो एक साइड से दूसरी साइड पे बैंड हो रहे थे. अ पोएट कुड नॉट बट बी गे इन सच अ जोकन कंपनी. और एक पोएट जो है वो बहुत ही ज़्यादा लाइट हार्टेड हो जाता है एक इतनी अच्छी जोकन, दैट मीन्स चेयरफुल कंपनी में. आई गेज्ड एंड गेज्ड बट लिटिल थॉट वॉट वेल्थ द शो टू मी हैड ब्रॉट. और जब मैंने इतने सारे डैफोडिल्स को एक साथ देखा तो मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हो चुका था कि ये एक कितनी अच्छी वेल्थ मुझे देखने के लिए अचानक से मिल गई है, जो मैंने कभी अपनी लाइफ में भी नहीं सोचा होगा कि मुझे इतनी अच्छी वेल्थ, इतनी अच्छी चीज़ें देखने को मिलेगी. वो चीज़ें मुझे देखने के लिए मिली है, जिसकी वजह से मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी मानता हूँ. फॉर ऑफ्ट व्हेन on my couch I lie, in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. For oft when on my couch I lie. Now here he is telling that when oft that means often, जब भी मैं कभी अपने काउच पे लेटता हूँ, आई लाई दैट मीन्स लेटता हूँ, इन वैकेंट और इन पेंसिव मूड, जब मैं बहुत ज़्यादा लोनली फील करता हूँ या जब मेरा मूड अच्छा नहीं होता है और जब मैं अपने काउच पे लेटता हूँ, दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आई. और जैसे ही मैं अपनी आँखों को बंद करता हूँ तो वैसे ही मुझे ये सारे डैफोडिल्स जब मैंने देखे थे वो मेरी आँखों के सामने आ जाते हैं. विच इज़ द ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड. और ये मेरा जो अकेलापन है दूर कर देते हैं. मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस होता है जब मैं इनको देखता हूँ. एंड देन माई हार्ट विथ प्लेजर फील्स. और उसके बाद जो मेरा हार्ट है वो खुशी से भर जाता है. एंड डांसेस विद द डैफोडिल्स. और फिर डैफोडिल्स के साथ डांस करने लग जाता है. ओके, सो वन टाइम व्हेन द पोएट वॉज मूविंग, सडनली ही सॉ अ क्राउड ऑफ डैफोडिल्स. एक बार की बात है कि जब पोएट जो है वो ऐसे ही घूम रहे थे कहीं पे, और जब वो लेक के साइड पे गए तो वहाँ पे उनको अचानक से अ ग्रुप ऑफ डैफोडिल्स, और वी कैन से अ क्राउड ऑफ डैफोडिल्स दिखाई दिया. और ये जो चीज़ उन्होंने देखी तो उसको देखने के बाद उन्होंने महसूस किया कि ये एक कितनी अच्छी चीज़ मुझे मिली है. मैं बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ कि मैंने ऐसा एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, जो चीज़ मुझे देखने के लिए मिली है, जिसको वो आज भी जब भी उनका मूड ख़राब होता है या जब भी वो अपने आप को अकेला महसूस करते हैं और जब भी वो अपने काउच पे लेटते हैं और जैसे ही अपनी आंखें बंद करते हैं तो उनको ये डैफोडिल्स वैसे ही जब उन्होंने देखा था बिल्कुल वैसे ही दिखाई देने लग जाते हैं. और ये जो डैफोडिल्स है ये भी डांस करने लग जाते हैं उनकी आँखों के सामने, और इसी वजह से उनका अकेलापन जो है वो बिल्कुल दूर हो जाता है. फिर वो अपने आप को लोनली फील नहीं करते हैं. ओके, हियर वी हैव कंप्लीटेड this poem. Let us repeat the lines one time. I wandered lonely as a cloud that floats on higher wells and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze, continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. They stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not be but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. For oft when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood,
They flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude. And then my heart with pleasure feels and dances with the daffodils. Okay, here we have finished the explanation of the poem.